गीता निकेतन आवासीय विद्यालय कुरुक्षेत्र। द मच अवेटेड ट्रेड एंड बुक फेयर 2024 ऑफिशियली ओपन्ड इट्स डोर्स, ब्रिंगिंग टुगेदर द बाउंडलेस एनर्जी एंड क्रिएटिविटी ऑफ द स्कूल्स कॉमर्स स्टूडेंट्स। दिस इवेंट लेड बाय द स्टूडेंट्स फ्रॉम क्लासेस 11th एंड 12th इज अ डायनेमिक सेलिब्रेशन ऑफ इनोवेशन, एंटरप्रेन्योरशिप एंड हैंड्स ऑन लर्निंग, ऑल इन लाइन विद द नेशनल एजुकेशन पॉलिसी which champions the integration of practical skills and academic knowledge. ये जो लार्ज स्केल पर ट्रेड फेयर हम कर रहे हैं, ये गीता निकेतन आवासीय विद्यालय का चौथा ट्रेड फेयर। इसके पीछे का जो पर्पज है हमारा, जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020, इसमें स्किल बेस्ड एजुकेशन की बात होती है, प्रैक्टिकल नॉलेज की बात होती है, और जिसमें हम ऐसा मानते हैं कि केवल थ्योरेटिकल नॉलेज बच्चे के पास ना हो, प्रैक्टिकल नॉलेज भी उसे हो, उसका एक एक्सपोजर देने का काम ये गीता निकेतन आवासीय विद्यालय का ग्रेट फेयर है। द फेयर वॉज इनॉग्रेटेड बाय प्रोफेसर सोमनाथ सचदेवा, वाइस चांसलर कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी। इन हिज इंस्पायरिंग एड्रेस, प्रोफेसर सचदेवा एम्फसाइज्ड द वैल्यू ऑफ एक्सपीरियंशियल लर्निंग एंड एनकरेज्ड स्टूडेंट्स टू एम्ब्रेस दीज अपॉर्चुनिटीज फॉर पर्सनल ग्रोथ एंड प्रोफेशनल डेवलपमेंट। मेरा ये मानना है कि हमारे विद्यार्थी यहाँ स्कूल में पढ़ते हुए अगर इस तरह का भव्य आयोजन कर सकते हैं तो मुझे बड़ा कॉन्फिडेंस मिलता है। ये देखकर मैं कह सकता हूँ आने वाला समय हमारे देश के लिए बहुत उज्ज्वल है, क्योंकि हमारे विद्यार्थी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। इसका उद्देश्य जो है, मैंने आज मेला देखा तो उसमें मुझे समझ आया, विषय ये नहीं है कि बच्चा क्या बेच रहा है और किस चीज़ का उसने स्टॉल लगाया है, विषय ये है कि उसको उद्यम के बारे में, कैसे उसको सामान खरीदना है, कैसे उसको बेचना है, कैसे उसको कस्टमर को डील करना है, वो उसमें मेन चीज जो है उसकी तरफ आकर्षण था। द इवेंट ऑल्सो वेलकम्ड मिस्टर विजयंत बिंदल, अ डिस्टिंग्विश्ड अल्युमिनस, एंटरप्रेन्योर एंड सोशल एक्टिविस्ट एज द गेस्ट ऑफ ऑनर। Drawing from his own journey, Mr. Bindal highlighted the importance of social responsibility in business, urging students to create ventures that not only thrive but also give back to society. The fair featured an array of engaging exhibits, from food stalls and gadget displays to interactive game booths and even car and tractor showcases. The fair offered something for every visitor. Books too were a key attraction, with a wide range of genres including religion, science, literature and business. At the heart of the event, students presented their innovative business ideas and products, from eco-friendly solutions to handmade crafts and personalized gifts. This initiative was entirely student-driven. From brainstorming business ideas to designing banners, managing finances and marketing their products, students took full ownership of the entire event. It was a powerful demonstration of their creativity, resourcefulness and entrepreneurial spirit. Every aspect of the fair, from its planning to its execution, was a learning experience for the students. This hands-on approach exemplifies the vision of the National Education Policy 2020, which encourages students to actively engage in real-world challenges. The students' professionalism and confidence were on full display as they engaged with visitors, explaining their projects and showcasing their ideas. The fair wasn't just about selling products, it was an opportunity to refine their communication skills, build business acumen and learn the art of networking. Day 1 ended with a tremendous sense of achievement, setting the stage for an even more exciting conclusion the next day. On November 9, the Trade and Book Fair 2024 at Gita Niketan Avasiya Vidyalaya wrapped up with a great success, leaving everyone involved with a deep sense of pride and accomplishment. Vaidya Kartar Singh Ji, Vice Chancellor of Shri Krishna Ayush University, praised the school for providing students with the opportunity to develop both academic and practical skills. He encouraged them to continue exploring their entrepreneurial potential, which he noted was abundantly visible throughout the fair.
Dr. Sanjeev Sharma, Registrar of Kurukshetra University, also commended the students for integrating academic learning with practical experience. Shri Virendra Chauhan, school alumnus and a former president of Haryana Sahitya Academy, congratulated the students for their exceptional creativity, business skills and professionalism. He noted that such initiatives provide a solid foundation for their future endeavors. Over 7,000 visitors attended the fair across both days. From parents to students and teachers from other schools, the event drew a diverse and enthusiastic crowd, all eager to witness the entrepreneurial spirit and innovation on display. A total of 65 student-led stalls showcased everything from eco-friendly products to personalized gifts, digital innovations, and even creative business solutions. These students were not just exhibitors, they were innovators, demonstrating that with passion and initiative, they could transform ideas into reality. One of the fair's highlights was financial tambola competition. Jivansh, a student, took home a cash prize of Rs. 3100 for his sharp financial skills. The Trade and Book Fair 2024 was a resounding success, and it was clear that this event wasn't just about business. It was about fostering creativity, inspiring leadership, and preparing students for the future. The fair perfectly embodied the spirit of holistic education, a cornerstone of the National Education Policy 2020. By combining academic learning with practical skills, Gita Niketan Avasiya Vidyalaya is shaping the entrepreneurs and leaders of tomorrow. It has been an unforgettable event that showcased the entrepreneurial potential of our youth, setting the stage for their bright future. हमारे शॉप में जो अच्छा सबसे अच्छा कंसेप्ट है वो ये है कि हम आर्ट के महत्व लोगों को दिखाना चाहते हैं कि लोगों को कितनी मेहनत करनी पड़ती है आर्ट बनाने में। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे 19 घंटे लिखे हैं, हर एक पेंटिंग को बनाने में एक औसतन समय जो है वो 19 से 20 घंटे का लगा है। इसी तरह वो 10 घंटे, वो 6 घंटे, और ऐसे हमने डिस्प्ले करा ताकि हम लोगों को समझा सकें कि लोगों को कितना समय लगता है आर्ट बनाने में, उसकी कितनी इम्पोर्टेंस है। धन्यवाद। मैं ब्लू हेवन, यहाँ पे कोल्ड कॉफी विद आइसक्रीम मिल रही है विद 50 ओनली, और आप जरूर विजिट करिए स्टॉल को। ये है आदित्य जो हमारे शेफ का काम कर रहे हैं, और ये है हर्षित जो हमारे सैंडविच को ग्रिल कर रहे हैं, और मैं हूँ नितेश कैशियर, और आर्या भाई सब्जी लेने के लिए गया है। और हमें बहुत ही अच्छा लग रहा है कि हम अपनी सेल्स प्रमोशन टेक्निक्स इंप्रूव कर पाए। आज हमने ट्रेड फेयर गीता निकेतन आवासीय विद्यालय में अपनी एवरग्रीन चाट कॉर्नर के नाम से भेलपुरी और पापड़ी चाट की दुकान खोली है। अभी अभी It has enhanced our skills of marketing and how to acquire the inventory and how to actually sell and put up a business. मैं व्यापार कैसे करना है, कैसे नहीं करना, क्या लेना है, क्या देना है। लेट्स हैव फन टुगेदर हमारा मोटो है, और आपके पास अगर स्किल्स हैं आप बहुत सारे रिवॉर्ड्स जीत सकते हैं। और हमने सीखा अपने आप को टीम वर्क देखना, और एक साथ अगर बहुत ज्यादा कस्टमर्स आ जाए उनके साथ कम्युनिकेशन स्किल्स कैसे कर सकते हैं, ये हम यहाँ पे सीखे। थैंक यू। और भाई जो हमारा कवर कर लिया है। विद्यार्थियों ने बहुत ही मेहनत से स्वादिष्ट व्यंजन और बहुत बढ़िया बढ़िया स्टॉल लगाए हुए हैं। जो गीता निकेतन परिसर है वो यहाँ एक ऐसा आयोजन हो रहा है जैसे गीता जयंती का हो रहा है। बहुत बच्चों की मेहनत है इसमें, और आप सबको यहाँ आकर बच्चों का उत्साह वर्धन करना चाहिए। अलग अलग प्रकार के स्टॉल लगे हुए हैं, आपके जितने भी ज़रूरत के सामान हैं, खाने पीने की चीज़ें हैं, कंप्यूटर से है, गाड़ी से है, टू व्हीलर फोर व्हीलर सभी जो है यहाँ पे है। बहुत
मस्त होके खाना खा रहे हैं। देखो इनको इनको खाने का शौकीन है हमारे विद्यार्थी, और खाने के लिए टूट पड़ रहे थे, आप पूरी लाइन लगी हुई है हमारे विद्यार्थी। विद्यालय द्वारा एक अनूठी पहल है, और जो नई शिक्षा नीति में जो स्किल पर जो फोकस दिया गया है उस पर आधारित बच्चे सीख रहे हैं। जब स्टूडेंट्स थ्योरेटिकल क्लास अटेंड करते हैं तो साथ साथ में उनको प्रैक्टिकल एक्सपोजर देना जरूरी है। उसी प्रैक्टिकल एक्सपोजर के लिए ट्रेड फेयर, पुस्तक मेला, विज्ञान मेला, ये सभी प्रकार के प्रयास स्कूल के विकास के लिए और बच्चों के स्किल के विकास के लिए काफ़ी ज़रूरी है। हमारे विद्यालय ने इसे चौथी बार आयोजित किया है तो बहुत ही अच्छा अनुभव है। एक तो सबसे बड़ी बात ये रहती है कि जो हमारे बच्चे हैं वो प्रैक्टिकल नॉलेज सीखते हैं। मार्केटिंग को पढ़ना एक अलग बात है और मार्केटिंग को समझना वो बिल्कुल एक डिफरेंट एक आस्पेक्ट है। और बच्चे जब करके देखते हैं इस कार्य को तो फिर तैयार होते हैं वो फ्यूचर के लिए। बीइंग द ऑर्गेनाइजर आई ट्राइड माय बेस्ट टू मैनेज द एक्टिविटीज, द वेरियस एक्टिविटीज ऑफ द स्टूडेंट्स। ये दो दिवसीय व्यापार और पुस्तक मेला 2024 बहुत ही ज्ञानवर्धक रहा विद्यार्थियों के लिए, और हमारी कोशिश भी यही थी कि हमारे विद्यार्थी कक्षा कक्ष में जो पुस्तकीय ज्ञान तो पढ़ते ही हैं लेकिन उनको व्यवहारिक ज्ञान हो। बच्चों के स्किल डेवलपमेंट के लिए लगाया गया था जिसमें उनकी मार्केटिंग स्किल, कम्युनिकेशन स्किल, कॉन्फिडेंस लेवल, मींस ऑल द सॉफ्ट स्किल एंड हार्ड स्किल्स, दैट मस्ट बी इम्प्रूव। दैट वाज द ऑब्जेक्टिव एंड आई थिंक वी आर गोइंग टू अचीव आवर टारगेट वेरी सक्सेसफुली। हेलो, आई एम डॉक्टर नीलू ढल एंड आई एम टीचिंग हियर सिंस 2012. And what we have seen is that only the theoretical knowledge which is imparted in the classroom is not enough till we link it with the practical knowledge. It's just like an activity where students are going to learn how to trade, how to sell their products, how to promote them, and what can be the various promotional strategies which can be taken up by them to sell more and more and get practical experience to do all, means whatever they are learning in classes.